दोस्तों आज हम लोग जानेंगे इस यूएसबी माउस के बारे में। ये यूएसबी माउस के अंदर क्या क्या होता है, इसका बटन अगर ख़राब हो जाए उसे कैसे ठीक करेंगे उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इसको खोलेंगे हम लोग। इसको खोलने के लिए हमें क्या करना होगा, इसके पीछे ये स्टिकर लगा हुआ है, इस स्टिकर को यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो इसके नीचे क्या यहाँ पे क्या है, स्क्रू ड्राइवर है। इसको क्या करेंगे, इसको स्क्रू को यहाँ से इसके स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको निकाल देंगे। ठीक है,